कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी क्रमांक 14,324 रोहतक जंक्शन नई दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज। ट्रेन नंबर 14324 रोहतक जंक्शन न्यू दिल्ली इंटरसिटी एक्सप्रेस is arriving shortly on platform number 2. कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी क्रमांक 020,840 नई दिल्ली रांची राजधानी एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय 16:10 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 14 से जाएगी। कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी क्रमांक 12,616 नई दिल्ली चेन्नई सेंट्रल ग्रैंड ट्रंक एक्सप्रेस अब थोड़ी ही देर में ये गाड़ी प्लेटफॉर्म क्रमांक 4 से चलने वाली है। गाड़ी चलने के बाद कृपया चलती गाड़ी पकड़ने का प्रयास न करें, ये खतरनाक है। आपकी यात्रा आनंदमयी एवं सुखद हो। धन्यवाद। May I have your attention, please? Train number 12616, New Delhi, Chennai Central, Grand Trunk Express. This train is now ready for departure from platform number 4. Wish you all a very happy and comfortable journey.